नमस्कार दोस्तों मैं हूं संजीव और आप देख रहे हैं ब्लॉग संजीव टेक्निकल। दोस्तों आज है दिवाली का ओकेजन और इस ओकेजन के ऊपर मैं आप सबको सबसे पहले विश करना चाहूंगा, विश यू ए वेरी हैप्पी दिवाली। तो इस सीजन के अंदर आप एंजॉय करेंगे लाइटिंग को, यानी कि काफी सारे दिए और बातीज वगैरह जलाए जाते हैं और इस दिन पटाखे वगैरह भी फोड़े जाते हैं। हमने भी कुछ क्रैकर्स मार्केट से बाय कर लिए हैं। फिलहाल मैं पंजाब में हूं तो ये तो फिलहाल मिल रहे हैं, लेकिन इससे पहले दिल्ली वगैरह में तो ये बैन हो चुके हैं, तो वहाँ पे क्रैकर्स नहीं मिल रहे हैं। हमने लिए है कुछ चक्कर्स और हमने कुछ लिए हैं ये अनार, जो कि हम चलाएंगे और फिर आपको बताएंगे इनके बारे में। और हमने कुछ ली हैं ये कॉक ब्रांड की पेंसिल्स, जो कि काफ़ी कलरफुल पेंसिल हैं। इसके अलावा हमने लिया है ये फुल, और इसके अलावा हमने लिया है ये फ्लाइंग बैलून, जो कि मेड इन चाइना है। फोन तो चाइनीज था ही था, पटाखे भी चाइनीज थे, तो मैंने कहा चलो इस बार बैलून को भी ट्राई कर लेते हैं। ये काफ़ी नॉमिनल से चार्जेस में मिल गए हैं और मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे फ्लाई करेंगे। तो हम इसको ऊपर जा करके इसकी अनबॉक्सिंग करके फिर आपको चला करके भी दिखाएंगे। मैं आशा करता हूँ इस दिवाली पे आप सब अपने परिवार के साथ इस सीजन का और इस फेस्टिवल का लुत्फ उठा रहे होंगे, क्योंकि फिलहाल हॉलीडे सीजन भी चल रहा है। तो आशा है कि सब आप लोग अपने परिवार के साथ ही होंगे। मैं उन सब फौजी भाइयों को भी सल्यूट करता हूं जो इस समय भारत की बॉर्डर के ऊपर तैनात हैं और हमारी सुरक्षा के लिए वहां पे खड़े हैं और अपने घर वालों से दूर हैं। तो उनको मेरा सल्यूट है कि वो भी इस दिवाली को बहुत अच्छे से मना रहे हैं और हमारे लिए सिक्योरिटी वो निश्चित कर रहे हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि उन सबके परिवार भी सुख शांति से इस फेस्टिवल को मना रहे होंगे और उनकी सेहत और लंबी उम्र की कामना मैं करता हूं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, क्रैकर्स जरूर चलाइए, लेकिन कुछ सिक्योरिटी प्रिकॉशंस जरूर लें। और जो कि हाई कोर्ट के नॉमिनल रूल्स बने हैं, जिसके अकॉर्डिंग उन्होंने कुछ टाइमिंग पीरियड दिया है या किस तरह के पटाखे चलाने हैं, किस तरह के नहीं चलाने हैं, उसको ध्यान में रखते हुए पटाखे चलाएं और सेफ्टी फर्स्ट रखें। बच्चों के साथ आप जरूर हों, क्योंकि पटाखे चलाना अच्छी बात है, लेकिन अगर इससे कोई दुर्घटना वगैरह हो जाए तो उससे बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो बी सिक्योर। आप सबको फिर से हैप्पी दिवाली। और अब हम चलते हैं अपने मंदिर की तरफ और वहाँ पे बता देते हैं आपको कि कैसे हमने ये मंदिर के अंदर पूजा अर्चना की है। और उसके बाद हम चलेंगे ऊपर क्रैकर्स सेक्शन में, जहाँ पे हमने पटाखे चलाने हैं, और वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि कौन कौन से पटाखे हमने चलाए और कैसे कैसे चलाए। तो चलते हैं दोस्तों।
लग जाएगी।